हेलो दोस्तों, आज i3 कंप्यूटर असेंबल करेंगे। इस पे आप देख सकते हैं यहाँ M2 है एक मेरे पास 256 GB का, ये इंस्टॉल होगा। एक 4 GB का रैम है। ये रहा मदरबोर्ड, ये है आपका केशिंग, कॉन्टैक्ट केशिंग, ये रहा केशिंग, इस पर इंस्टॉल होगा। ये रहा आपका i3 का प्रोसेसर। चलिए इसको स्टेप बाय स्टेप आप लोग को दिखाता हूँ कि इसको असेंबल कैसे किया जाए, कैसे करते हैं, और इसको चला के दिखाते हैं। पहले देख लीजिए इसका ये रहा। पहले मदरबोर्ड को ओपन करते हैं। मदरबोर्ड में आप देख सकते हैं एक पैनल दिया है, एक आपका शाटा केबल दिया है। ये रहा मदरबोर्ड। चलिए पहले मदरबोर्ड को निकालते हैं। ये हो गया मदरबोर्ड, देख सकते हैं। कॉन्टैक्ट का है, प्रोटेक का मदरबोर्ड है, अच्छा क्वालिटी में आता है ये। इसका मदरबोर्ड मॉडल है H61। इस पे आपका NVMe M2 सब सपोर्टेड होता है। अच्छा क्वालिटी का ये मदरबोर्ड है। चलिए इसको यूज़ करते हैं। देखिए यहाँ रैम स्लॉट हो गया। ये इस पर USB 1 2 3 4 5 6 पोर्ट USB देता है। HDMI है, VGA है, साउंड है। यहाँ रैम के लिए स्लॉट है, ये प्रोसेसर के लिए स्लॉट है। चलिए सबसे पहले इसको प्रोसेसर लगाते हैं। वीडियो में बने रहें। जो भी नए हैं इस वीडियो पे, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें। आपको इसी तरह वीडियो आपको कंप्यूटर से रिलेटेड मिलता रहेगा। ये प्रोसेसर पर लगा लें। इसके बाद इस पर आपको M2 शाटा लगाते हैं। NVMe है ये 256 GB का, देख सकते हैं। ये 256 GB का है NVMe। देख सकते हैं यहाँ NVMe लग गया है। अब रैम लगाते हैं इस पर। इस पर 4 GB रैम लगा रहा हूँ, देख सकते हैं। 4 GB का है रैम। ये देखिए ये फ़ैन है, मदरबोर्ड फ़ैन प्रोसेसर के ऊपर जो लगेगा, इसको लगाते हैं। देखिए ये है फ़ैन, इसका पेस्टिंग दिया हुआ रहता है ये फ़ैन में। इसको क्लिपिंग करना है।
इसको बहुत आराम से बैठाना पड़ता है। इसको देख सकते हैं पीछे साइड देख सकते हैं, ये लॉक आता है। ये एक दो लॉक हो गया। इसको अच्छा से बैठा दीजिए। इसको पुश कर देना पड़ता है, बस पुश कर दीजिए, ये बैठ जाएगा। बैठ गया, देखिए पूरा बैठ गया, अच्छे से जाम हो गया। देखिए ये पूरा तैयार हो गया है। अब इसको कैबिनेट पे इंस्टॉल करना है। चलिए अब कैबिनेट लाता हूँ। ये रहा कैबिनेट, देख सकते हैं ये आ गया कैबिनेट। अब इस पर इंस्टॉल होगा। तो चलिए पहले इसको ओपन करते हैं कैबिनेट को। ये फोनटेक का कीबोर्ड है, फोनटेक का सॉरी कीबोर्ड बोल रहे हैं, ऐसे आपका कैबिनेट है। बहुत अच्छा देखने में लुक वगैरह देख सकते हैं। आपको क्लोज से दिखाता हूँ, एक सेकेंड ओपन कर लूँ। देख सकते हैं इसका, ये रहा फ्रंट लुक। यहाँ एक पावर हो गया, ये हो गया आपका रीसेट बटन के लिए। यहाँ दो LED लाइट दिया गया है। ये जैक है USB AXU USB आपका ये है। दो यहाँ USB पोर्ट है दिया हुआ। कैबिनेट बहुत मजबूत कैबिनेट है ये। चलिए इस पर असेंबल करते हैं अब सिस्टम को। कैमरा को क्लोज कर देते हैं, जैसे आपको दिखे अच्छा से आप लोग को। देखिए जो मदरबोर्ड के साथ ये पैनल था, पहले पैनल को लगा लें। देख सकते हैं पैनल को यहाँ पे बैठा देना है। देखिए बेहतरीन तरीके से फिट हो चुका है। मदरबोर्ड पे जो हम लोग सेट किए थे पहले, फैन SSD और रैम वगैरह के साथ, इसको बैठा दें। देखिए इस पर नट दिया हुआ है, इसको नट को पहले कस दें।
पूरा सेट हो चुका है। अब इस पे SMPS लगाना है। यहाँ पे इस जगह पे SMPS लगेगा। चलिए अब SMPS लगा के दिखाता हूँ। ये रहा SMPS, फ्रंटेक का ही है। देखिए ये सेट हो चुका है। अब इसको नट यहाँ पे कसना है इसका। देखिए ये पूरा कसा गया है। ये सेट हो चुका है। और इसको SMPS का जितना तार है और कैबिनेट का, इसको प्लग इन करते हैं। पहले इसको खोल लें। देखिए ये तैयार हो चुका है। अब इस पर विंडोज़ चढ़ाना है। अच्छा, सबसे पहले इस पर USB डालता हूँ। USB का केबल वगैरह डाल देता हूँ कीबोर्ड का।
कीबोर्ड पे यूएसबी, माउस यूएसबी, VGA केबल, पावर केबल। एक बूटेबल पेन ड्राइव लेना है विंडोज 10 के लिए, इसको लगा देना है। चलिए अब डिस्प्ले पे चल। अब विंडोज 10 चढ़ाते हैं। देख सकते हैं यहाँ मेरा पेन ड्राइव आ गया है, सैंडिक्स के नाम से था, सैंडिक्स पेन ड्राइव था, तो आ गया। इस पर हम एंटर मारते हैं। देखिए मदरबोर्ड का नाम आ गया, फ्रॉन्टेक मदरबोर्ड H61 FT0470 मॉडल है ये। अब ये कुछ मिनट लोडिंग लेगा, इसके बाद फिर आगे का प्रोसेस देखिएगा आप लोग स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आपको असेंबल करके विंडोज़ चढ़ाना है और पीसी को तैयार करना है। देखिए ऑप्शन आ गया है, नेक्स्ट का ऑप्शन दे, इंस्टॉल नाउ मारे। देखिए मैं विंडोज़ 10 प्रो चढ़ा रहा हूँ। एक्सेप्ट में क्लिक करें, यहाँ पे बॉक्स पे नेक्स्ट करें, कस्टम में जाएं। देखिए ये मेरा SSD यहाँ शो कर रहा है। इसको आप सिंगल पार्टीशन भी कर सकते हैं या डबल भी कर सकते हैं आपके अनुसार। मैं तो इसको 2 पार्टीशन में करूँगा, इसीलिए इसको ऐसा निकाल देता हूँ। देखिए मैंने 2 पार्टीशन में कर दिया हूँ। एक है 146 GB में, एक 92 GB में है। 2 पार्टीशन में कर दिया हूँ। नेक्स्ट करता हूँ। देखिए अब ये कॉपी लेगा विंडोज़ को और इंस्टॉल करेगा।
देख सकते हैं यहाँ कंप्लीट हो गया है विंडोज़ इंस्टॉलिंग। आप इस पर कोई आप कुछ कुछ स्टेप है, इसको देखते रहें। इस पर मांग रहा है अपना कौन से कंट्री से हैं आप, तो अपना कंट्री चॉइस कर लें। जैसे हम लोग इंडिया से हैं तो इंडिया सेलेक्ट कर लिया हो, यस कर दें। इंग्लिश इंडिया, इंटरनेट मांग रहा है तो अभी इंटरनेट मुझे नहीं देना है, इसीलिए इसको स्किप कर दें। पीसी नेम दे दें। पासवर्ड मांग रहा है, पासवर्ड दे सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, आपकी इच्छा है। देखिए पीसी तैयार हो गया, हाई लिख रहा है। अब ये ओपन हो जाएगा, पूरी तरीके से रेडी हो जाएगा आपका वर्क करने के लिए, चलाने के लिए। देखिए रेडी हो चुका है। फिर इसका प्रॉपर्टीज़ देख लीजिए, जो पीसी अभी हम लोग असेंबल किए थे एक्चुअली है। देखिए प्रेजेंटेशन पे है, 4 GB रैम है, विंडोज़ 10 प्रो चल चुका है, कंप्लीट हो गया। अब इस पर आप वर्क कर सकते हैं।